हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से एक न्यू एपिसोड में। सो गाइस, आज के इस एपिसोड में मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपका भी एक यूट्यूब चैनल है, आप वीडियो को काइंड मास्टर से एडिट करते हैं। जब भी आप काइंड मास्टर से वीडियो एडिट करते हैं, आप किसी क्लिप को ऐड करते हैं जो लास्ट में साउंड डाउन और धीमा हो जाता है, उस प्रॉब्लम का सलूशन बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को शुरू लेकर तक जरूर वॉच कीजिएगा। मेरा नाम है दीपक, आप लोग देख रहे हैं किंग दीपक यूट्यूब चैनल। मेरे चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी कर दीजिए ऑल पे सिलेक्ट, क्योंकि टेक से रिलेटेड ऐसी जानकारी रोजाना आपको इस चैनल पे मिलती रहती है। सो सिंपली प्रमोशन वाला कोड आपको कहीं ना कहीं इस वीडियो में मिल जाएगा, उसकी स्क्रीनशॉट लेकर मुझे इंस्टाग्राम पे सेंड कर देना, मैं आपके वीडियो को फ्री में प्रमोट कर दूंगा। सो गाइस, बताने के लिए मैं ले चलता हूँ आप लोगों को अपनी फ़ोन की स्क्रीन पर। सो गाइस, मैं आ चुका हूँ अपनी काइंड मास्टर एप्लीकेशन पर। सिंपली यहाँ पे आने के बाद प्लस वाले आइकन पे करता हूँ क्लिक करने के बाद यहाँ से पूछा है सिलेक्ट एस्पेक्ट रेशियो। यहाँ पे सिंपली जो यूट्यूब का रेशियो है 16.9, वहाँ पे हमको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सिंपली मैं मीडिया वाले ऑप्शन पे जाके एक क्लिप को ऐड कर लेता हूँ। सो सिंपली मैंने यहाँ पे एक क्लिप को ऐड कर लिया है। मैं एंड में आपको चला के दिखा देता हूँ कि यहाँ पे साउंड धीमा होता है या नहीं। दे सकता हूँ आप लोगों को। सो गाइस, इतना धीमा हो जाता है कि एंड में सुनाई ही नहीं देता है कुछ कि बंदा क्या बोल रहा है अपने वीडियो में। सिंपली इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर वॉच कीजिएगा। सो गाइस, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको यहाँ पे नीचे की साइड आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। सिंपली सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत से सेटिंग्स आपको दिखाई देंगे। सिंपली यहाँ पे जो एडिटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके नीचे आपको यहाँ पे दिखाई देगा ऑडियो फेड आउट। ये सेटिंग आपकी इनेबल है, सिंपली आपको इसे डिसेबल कर देना है। जैसे ही आप इस सेटिंग को डिसेबल करते हैं ना, सो सिंपली जो आपके साउंड एंड में धीमे की प्रॉब्लम आ रही है वो सिंपली दूर हो जाएगी। मैं आपको एक बार फिर से चला के दिखा देता हूँ। इसलिए मैं ले चलता हूँ आप लोगों को अपने फ़ोन की। सो गाइस, जो पहले मेरा साउंड एंड में धीमा हो रहा था वो अब नहीं हो रहा है, तो आप इस सेटिंग से अपने वीडियोज के साउंड को बढ़ा सकते हैं। सिंपली साउंड को बढ़ाने के लिए आपको क्लिप वाले ऑप्शन पे टैप करना, और टैप करने के बाद ऊपर के साइड साउंड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे वॉल्यूम आप बढ़ा सकते हैं, 100 से 200 तक आप वॉल्यूम कर सकते हैं। देखिए, मैं आपको चला के दिखाता हूँ। दे सकता हूँ आप लोगों को अपने फ़ोन की स्क्रीन। सो आपका भी अगर इस तरह का किसी का प्रॉब्लम आ रहा है, सिंपली आप इसी तरह ठीक कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। मेरे चैनल पे अगर पहली बार आ रहे हैं, विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि टेक से रिलेटेड ऐसी जानकारी रोजाना आपका भाई इस चैनल पे लाता रहता है। तो मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।